मासूम सी शक्ल का नशेड़ी जानवर लीमर, जिसे जब कभी कोई राह चलती मिलीपीड दिखाई देती है तो ये उसे तुरंत पकड़ लेता है और फिर उसे एक लव बाइट देता है, जिससे मिलीपीड सेल्फ डिफेंस में टॉक्सिक केमिकल्स रिलीज करती है। और वही तो लीमर को चाहिए, क्योंकि इन टॉक्सिन से लीमर नशे में धुत हो जाता है। दुनिया में उसे जन्नत दिखाई देने लगती है और दिमाग में सुकून की लहर सी दौड़ जाती है। जिसके बाद ये मिलीपीड को छोड़ता नहीं, बल्कि उसे अपनी बॉडी पर जोर जोर से रगड़ता है, ताकि मिलीपीड के अदर टॉक्सिक केमिकल्स उसकी बॉडी पर चिपक जाए, बिकॉज इस केमिकल से मच्छर दूर रहते हैं। और फिर फाइनली जब वो मिलीपीड को छोड़ता है तो अब की बार दूसरा लीमर उसे पकड़ लेता है नशा करने के लिए।